सच्चाई है। आप जानवर को थोड़ा प्यार करो, आप एक भी प्यार करो। देखो उस कुत्ते को, ये अपने मालिक को डूबता हुआ देखकर इसकी जान बचाने के लिए कैसे देखो अपने मालिक को डूबता देखकर अपने मालिक को कैसे जान बचाने की कोशिश करता है। आप जानवरों को थोड़ा प्यार करो, आपको कोई भी ना प्यार करेगा। ये आपको दिखाना, ये लोग ही दिखाएगा आपको।